क्या तुमने कभी सोचा हमें हिचकी क्यों आती है? बचपन से हमें यही बताया जाता है कि जब कोई हमें याद करता है तभी हिचकी आती है, लेकिन असली कारण इससे बिल्कुल अलग है। देखो, हमारे फेफड़ों के ठीक नीचे डायफ्राम नाम की एक मांसपेशी होती है, जो हर सांस के दौरान सिकुड़कर फेफड़ों को हवा भरने में मदद करती है। लेकिन जब किसी वजह से डायफ्राम में अचानक स्पैसम होता है, तो हवा तेजी से अंदर खिंचती है। उसी पल गले में मौजूद वोकल कॉर्ड तुरंत बंद हो जाता है, जिससे हिक की आवाज़ सुनाई देती है। यही आवाज़ हिचकी कहलाती है। ऐसा बहुत जल्दी खाना, ज़रूरत से ज़्यादा खाना, कार्बोनेटेड ड्रिंक्स पीना या अचानक पेट के फैलने की वजह से भी हो सकता है, क्योंकि ये डायफ्राम या उससे जुड़े फ्रीनिक नर्व को उत्तेजित कर देती है।